ट्विन फ्लेम जर्नी में दो तोते को देखना एक शुभ संकेत होता है। ये बताता है कि अगर इस समय आप सेपरेशन में हैं, नो कांटेक्ट में हैं और अपने रीयूनियन के लिए बहुत ज़्यादा बेचैन हो रहे हैं, तो आपको स्वयं को शांत रखने की आवश्यकता है, क्योंकि बहुत जल्दी ईश्वर आपका रीयूनियन आपको प्रदान करने वाले हैं। इस समय अगर आप सिंगल हैं तो बहुत जल्दी आपके जीवन में आपका ट्रू लव आने वाला है और ये प्यार डिवाइन लव होगा।